अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। तो गाइस देखो मैंने बाल में लगाया हुआ है हेयर बैंड ताकि हम बाल लंबे कर दें। देखते हैं कब तक कर पाते हैं गाइस, घर वाले कब तक नहीं डांटते। और भाई देखो यहाँ पे हमने सफाई कर दी है। और भाई देखो अभी इन कबूतरों को भी खोलने का टाइम हो चुका है। इनका दाना वानी सब हमने यहीं पर ही रख दिया। अभी थोड़ी देर में खोल देंगे और भाई पेड़ों को भी उधर शिफ्ट कर दिया। और भाई ये रहे हमारे मुर्गा मुर्गे, अभी थोड़ी देर में भी इनको भी खोल देंगे, इनका टाइम कर हो जाए। फिर गए देखो भाई अभी बारिश हुई थी भाई, मौसम देखो कितना तगड़ा रहा भाई। इन दोनों को देखो अल्फेज भाई के घर में जाना, अल्फेज भाई ने घर खाली कर दिया। और ये रहा उनकी मछलियों का टैंक और हमारी मछलियों का टैंक। तो सारी मछली हमने इसमें शिफ्ट कर दिया। ये इनका घर गोशा होगा। तो कैसे अंदर आके बैठ गए, चलो बाहर चलो भाई। और दूसरी काम भाई ये रही भाग गई, चलो आ जा भाई आ जा, चलो इसको भी छोड़ देंगे। और इन दोनों के नाम आपने बताने कमेंट में क्या रखेंगे, जैसे भाई साहब इनके नाम ही बताया था आपने। चलो ठीक है, अभी यहाँ पर फिरने देते। और गई इन दोनों के बच्चे निकलने वाले हैं। अभी देखते हैं कितनी तारीख को निकलते हैं। 10 तारीख को निकल जाएगा और एक निकल जाएगा शायद 11 तारीख को। तो देखते हैं कब तक निकलते हैं। और भाई ये रहे हमारे दोनों खरगोश, ये पर खेलने दो इनको। लाइक एंड सब्सक्राइब कर देना। बाय।